सहाना जी, आपके लिए शायरी है, ज़रा ध्यान सुनिएगा। बड़े ही प्यार से बनाया है मैंने। शायरी की एक भी लाइन अगर पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। खिड़की से झांकता हूँ मैं सबसे नज़र बचाकर, खिड़की से झांकता हूँ मैं सबसे नज़र बचाकर, बेचैन हो रहा हूँ क्यों घर की छत पे आकर, बेचैन हो रहा हूँ क्यों घर की छत पे आकर। क्या ढूंढता हूँ जाने क्या चीज़ खो गई है, क्या ढूंढता हूँ जाने क्या चीज़ खो गई है। इंसान हूँ शायद मोहब्बत हमको भी हो गई है, शायद मोहब्बत हमको भी हो।